जैसे ही ठंडी हवा छूने लगती है, सर्दी, खांसी और जुकाम गेट क्रैश करके आ जाते हैं। सबसे पहली गलती, ठंडी चीजें खाना। यार, मौसम बादल रहा है, अभी आइसक्रीम नहीं, इम्यूनिटी चाहिए। दूसरी गलती, बिना कवर किए बाहर निकलना। ठंडी हवा सीधा गले तक पहुंचती है। तीसरी गलती, लेट नाइट फोन स्क्रॉल। नींद कम, इम्यूनिटी डाउन और वायरस को ओपन इनविटेशन। सॉल्यूशन, गर्म पानी, हल्दी, दूध और थोड़ा सा रेस्ट। ये 3 चीजें सर्दी से बचाएंगी बेस्ट। तो अब जब सर्दी आए, इम्यून बन जाओ, इल नहीं। लाइक करो और शेयर करो अपनी विंटर स्क्वाड के साथ।